दिस इज़ माय फर्स्ट वीडियो ऑन पेपर फ्रिज मैग्नेट। तो हमें पहले एक हार्ड कार्डबोर्ड ले लेना है। उसके बाद हमें उस पर आइसक्रीम ड्रॉ करनी है, बट मैं आइसक्रीम ड्रॉ कर रही हूँ, आप कुछ और भी ड्रॉ कर सकते हो। तो मैंने आइसक्रीम ड्रॉ कर ली। अब हमें इसमें वाटर कलर से कलर करना है। फिर हमें आइसक्रीम में पिंक कलर कर देना है। मैं पिंक कर रही हूँ, बट आप कोई सा भी कलर कर सकते हो। फिर हमें चेरी में रेड कलर करना है। फिर हमें इसमें लाइनिंग करनी है। फिर हमें आउटलाइनिंग करनी है। फिर हमें इसके हाथ का काट लेना है, थोड़ा गैप रख के। इस टाइप से आपको काट लेना है। फिर आपको
ऐसे उल्टा करके डबल साइडेड टेप चिपका देना है। फिर हमें इसको डबल साइडेड टेप को निकाल के इस पे मैग्नेट चिपका देना है। देखो गाइस, फिर ये आपके फ्रिज पे ऑलरेडी चिपक सकती है और मैंने और कई तरीके बनाए हैं। प्लीज़ कमेंट में बताना कैसे लगे।